औरों को क्या कहेंगे जो और भी ट्रीटमेंट लेंगे? देखो जी, ट्रीटमेंट लेने वालों के लिए मैं यही बोलूँगा, मैं क्वार श्री भानु प्रताप सिंह दूसरी बार आया थेरेपी करवाने। आज मैं फिटनेस में फिट हूँ। यही बोलना चाहूँगा भाइयों से कि ज़्यादा से ज़्यादा डॉक्टर साहब लाइक करें, शेयर करें, इससे और कुछ नहीं। बताइए, तुम्हारी मतलब फुल बॉडी ट्रीटमेंट है ना तुम्हारा? हाँ जी, हाँ जी, फुल बॉडी में है? हाँ जी। अच्छा, यहाँ कहीं लेग वगैरह में है कहीं? हाँ, घुटनों से नीचे, घुटनों से नीचे या कहाँ पर बताया? इस साइड में नहीं, ये साइड है। जैसे ये साइड आता है और ये साइड ये है, ये सीने में दुखने, सीने में दुखने, बैक में यही होता कभी कभार। अच्छा, ये होता है, ये होता है सुबह के टाइम में। ठीक ठीक। इनके मतलब क्या नाम, बैक में पहने, इनके लेगों में पहने, और ये बताते हैं ये मेरे दर्द, ये नहीं, ये सब पहना था, ये है, ये चीज़ है, ठीक ठीक, ये धोती है। हाँ हाँ, ये दोनों साइड में आता है। हाँ, रात को हार्ट बीट बढ़ जाती है। अच्छा, हार्ट बीट बढ़ जाती है आपकी? हाँ। सर में भी आता है? सर में थोड़े सुबह के टाइम रहता है। ठीक है, ये आपको एल्कोहल एडजस्ट करना है, आपकी एडजस्ट कर दें तो तुम्हारे ये बैक तो इसी में चला जाएगा। हाँ, कहाँ फ्रैक्चर है तुम्हारे 2 साल से? शोल्डर में लेफ्ट वाले में 2 साल से फ्रैक्चर है, वो भी। सीने में आता है तुम्हारे आगे, सीने में जाता है यहाँ से, ठीक है। हाँ, तो तुम्हारी ये एडजस्ट कर देना, ठीक है, ठीक है, ये एडजस्ट कर दें तुम्हारी। जा रहा है ये? ये सीने में इधर यहाँ आता है, ये और शोल्डर भी ये टूटा हुआ है आपका? हाँ, ये पीछे से। अच्छा, ये फ्रैक्चर है, ये डॉक्टर ने फ्रैक्चर है, कोई बात नहीं, ठीक है। फ्रैक्चर पूरा नहीं, बाल है खाली। बताया बाल लगाए हैं, ठीक ठीक। एडजस्ट की है? हाँ जी। इसी के हम 4000 रुपये करीब लेते हैं, खाली रीढ़ की हड्डी एडजस्ट करने। हाँ जो L45 S1 या क्या नाम है C1 से लेके और आपकी ये S1 तक क्या नाम है, क्या वर्टेब्रे जो घुटकी आपकी कट क्या बोले, कैसे लगा आपको? आई थी, दर्द भी हुआ था, आराम पड़ेगा। मतलब पूरे रीढ़ की हड्डी एडजस्ट हुई है आपको? हाँ जी, सिस्टम पूरा हुआ, पूरा सिस्टम सही हुआ है। हाँ, तो उठ जाइए, शोल्डर को कोई बात नहीं, बस ये बता, शोल्डर में इसमें फ्रैक्चर है ना आपके? हाँ जी। ये फ्रैक्चर भी हम खत्म कर देंगे तुम्हारा, ठीक है। इसमें जो ऊपर उठाने में पेन आता है क्या? ये दबाने में होता है, दबाने में, उठाने में, दबाने में ये आता है आपका, ये है ना, ये वाला है। हाँ, कोई बात नहीं, ठीक है, ऐसे ही रखो, देखने ऐसे आ रहा है, इसमें देखना। ये कंधा निकल जाएगा बाहर, जॉइंट पे कंधा निकल जाएगा, ये तुम्हारा निकल जाता है कभी। अभी इसमें देखे, इसमें तो ये भी नहीं निकलेगा तुम्हारा, जो शोल्डर ये निकल जाता है। हाँ, ये निकलता है ना बाहर को,
हमने फुल बॉडी एडजस्ट की आपकी। देखना अब तुम्हारा शोल्डर फ्रैक्चर था, देखना दर्द आ रहा है शोल्डर में? नहीं आ रहा। सीने में आ रहा है? नहीं। इस शोल्डर में आ रहा है? गर्दन में दर्द है? नहीं। नेक में? नहीं। अच्छा ये बताइए कमर में है? चेक करो। नहीं, कमर में नहीं है। करूं? अब जो तुम्हारे पैरों में जो आ रहा, तुम बता रहे मेरे पैरों में खिंचाव ले रहा है? नहीं है। ये दुकान हल्का हल्का सी दुकान होगी। हाँ, थोड़ी रहेगी। हाँ, तो ये भी चली जाएगी। तुम्हें 2-3 मतलब दो दे देंगे, 2-3 सेटिंग दे देंगे, आप बिल्कुल सही हो जाएंगे। ठीक है, बाकी कानून तुम्हारे खींच के छुटका देंगे। वो अब आप औरों को क्या कहेंगे जो और भी ट्रीटमेंट? देखो जी, ट्रीटमेंट लेने वालों के लिए मैं यही बोलूँगा, मैं क्वार्सिस भानु प्रताप सिंह दूसरी बार आया थेरेपी करवाने। आज मैं फिटनेस में फिट हूँ। यही बोलना चाहूँगा भाइयों से कि ज़्यादा से ज़्यादा डॉक्टर साहब लाइक करें, शेयर करें, इससे और कुछ नहीं कह सकता।